कहते हैं ससुराल की पहली होली सिर्फ रंगों की नहीं होती, वो रिश्तों की परीक्षा भी होती है। उस दिन मैंने सिर्फ रंग नहीं लगाया था, मैंने एक ऐसी नज़र महसूस की थी जो मुझे भाभी कहती थी, लेकिन उसके पीछे कुछ अनकहा सा छुपा था। ससुराल की वो पहली होली, रंग उतरे पर एहसास नहीं उतरा। मेरा नाम रिया है। शादी को अभी 7 महीने भी पूरे नहीं हुए थे। नई नई दुल्हन, नया घर, नए रिश्ते और हर दिन खुद को थोड़ा थोड़ा इस परिवार में डालने की कोशिश। सासू माँ का स्नेह, जेठानी का सलाह, ननद की हंसी, सब कुछ बहुत अपनापन देता था। लेकिन इन सबके बीच एक रिश्ता ऐसा था जो हल्का सा शरारती था, हल्का सा अनकहा। मेरा देवर अंश अंश मुझसे 5 साल छोटा था। कॉलेज का आखिरी साल चल रहा था। उसका चेहरे पर हमेशा मुस्कान, आंखों में चमक और बातों में ऐसी चंचलता कि माहौल खुद ब खुद हल्का हो जाए। वो मुझे भाभी जरूर कहता था, लेकिन हर बार उस शब्द में एक अलग सा ठहराव होता था, जैसे कुछ कहना चाहता हो पर कह नहीं पाता हो। होली का दिन आया, मेरी ससुराल की पहली होली। सुबह से घर में रंगों को खुशबू, रसोई में गुजिया का महक, आंगन में ढोलक की थाप और हंसी के फव्वारे। मैंने पीले रंग का अनारकली सूट पहना, हल्की सी चमक वाला, बाल खुले छोड़े, माथे पर छोटी सी बिंदी, होठों पर हल्की मुस्कान। जैसे ही आंगन में कदम रखा, सबकी नजरें एक पल को ठहर गई। सासू माँ ने गले लगाकर कहा, रिया बेटी, आज तुम्हारी पहली होली है, खुलकर खेलना। जेठानी ने प्यार से माथे पर गुलाल लगाया। ननद ने खिलखिलाकर मेरे बालों में रंग डाल दिया। उसके बीच हंसी और अपनापन था, लेकिन मेरी नजर अनायास ही अंश को ढूंढ रही थी। वो थोड़ी दूर पर खड़ा था, हाथ में रंगों की थाली, आंखों में वही जानी पहचानी शरारत। जैसे ही मैंने पिचकारी उठाई, पीछे से उसकी आवाज आई, भाभी, इतनी आसानी से बच जाओगी क्या? मैं पलटी तो वो बिल्कुल करीब खड़ा था। उसकी मुस्कान में चंचलता थी, लेकिन आंखों में एक अजीब सा ठहराव। उसने बहुत धीरे से मेरे गाल पर गुलाल लगाया, फिर दूसरे गाल पर। उसके स्पर्श में उतावलापन नहीं था, बल्कि एक सावधानी थी, जैसे वो खुद भी अपनी सीमा जानता हो। एक पल को हमारी आंखें मिली, आसपास का शोर जैसे धुंधला गया, ढोल की थाप दूर चली गई, बस एक अजीब सा सन्नाटा जिसमें सिर्फ दिल की धड़कनें थी। भाभी, आज आप सच में बहुत अलग लग रही हो, उसने धीमे से कहा। मैंने हंसकर बात टाल दी, होली है अंश, सब अच्छे लगते हैं। वो मुस्कुराया, नहीं, सब नहीं। उसकी इस बात पर मैंने पिचकारी से उसके चेहरे पर रंग डाल दिया। वो जोर से हंसा, फिर उसने भी रंगों की बारिश कर दी। हम दोनों बाकी सबके साथ खेलते रहे, लेकिन हर बार जब वो पास आता, एक हल्की सी झिझक और अनकहा सा खिंचाव महसूस होता। वो मुझे छेड़ता, मैं उसे डांटने का नाटक करती। परिवार की हंसी में सब कुछ सहज था, फिर भी कहीं ना कहीं एक अलग सी धड़कन चल रही थी। एक पल ऐसा आया जब सब लोग आंगन के दूसरी तरफ थे। मैं दीवार के पास खड़ी थी। अंश पास आया, उसने मेरे गाल से थोड़ा सा रंग हटाया और हल्के से बोला, भाभी, रंग तो उतर जाएगा, पर आज का दिन शायद याद रहेगा। मैंने उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में कोई जल्दबाजी नहीं थी, बस एक भाव जिसे नाम देना मुश्किल था। मैंने हल्के से कहा, अंश, होली है, आज सब याद रहता है। वो चुप हो गया, फिर मुस्कुराकर बोला, हाँ शायद। कुछ देर बाद उसने शरारत में बाल्टी भर रंगीन पानी मुझ पर उड़ेल दिया। मैं चीखी, फिर खुद भी हंस पड़ी। सब लोग तालियां बजाने लगे। उस हंसी में कोई बोझ नहीं था, कोई सीमा पार नहीं हुई थी, बस एक त्योहार की मस्ती थी जिसमें दिल थोड़ी देर के लिए बेपरवाह हो जाता है। शाम ढल गई, रंग सूख चुके थे, घर में गीत बज रहे थे। मैं बाल सुखा रही थी
कि अंश फिर पास आया। इस बार उसके चेहरे पर शरारत कम थी, गंभीरता ज्यादा। भाभी, एक आखिरी रंग। मैंने सिर हिलाया। उसने बहुत सादगी से मेरे माथे पर थोड़ा सा गुलाल लगाया, फिर बोला, आप आई तो घर की होली अलग हो गई। मैंने मुस्कुराकर कहा, और तुम सब ने मिलकर मेरी पहली होली यादगार बना दी। उसने धीरे से कहा, कभी कभी त्योहार सिर्फ रंग नहीं लाते, कुछ एहसास भी छोड़ जाते हैं। मैंने उसकी बात का जवाब नहीं दिया, बस खिड़की के बाहर ढलती शाम को देखती रही। रात को छत पर ठंडी हवा चल रही थी, पूरा घर सो चुका था। मैं कुछ देर खुली हवा में बैठी थी और कियांश भी आ गया। हम थोड़ी दूरी पर बैठे, चांदनी में सब कुछ शांत था। भाभी, धन्यवाद, उसने कहा। किस बात का? आज की होली के लिए। आपने कभी महसूस नहीं होने दिया कि आप इस घर में नहीं हो। मैंने उसकी तरफ देखा। इस बार उसकी आंखों में वही शरारत नहीं थी, बस अपनापन था। शायद मैं ही कुछ ज्यादा सोच रही थी। शायद त्योहार की धड़कनों ने दिल को थोड़ी देर के लिए उलझा दिया था। मैंने मुस्कुराकर कहा, अंश, रिश्ते जितने साफ हों उतने ही खूबसूरत लगते हैं, और होली भी। वो चुप रहा, फिर हल्के से बोला, हाँ भाभी, रंग दिल पर नहीं चढ़ते, बस चेहरे पर अच्छे लगते हैं। उस रात में कमरे में लौटी तो आईने ने खुद को देखा। चेहरे से रंग उतर चुका था, लेकिन दिल भर ही हलचल अभी भी दिल में कहीं हल्की सी लहर बनकर मौजूद थी। शायद वो आकर्षण नहीं था, शायद वो बस एक नया रिश्ता समझने की प्रक्रिया थी। शायद वो सिर्फ होली का जादू था। ये मेरी ससुराल की पहली होली थी, जहां रंगों ने सिर्फ चेहरा नहीं रंगा, दिल को भी छू लिया। लेकिन मर्यादा की रेखा कभी पार नहीं हुई। कभी कभी कुछ एहसास सिर्फ एहसास ही रह जाएं तो बेहतर होता है। रंग उतर जाते हैं पर यादें नहीं उतरती। क्या आपने भी कभी ऐसी होली महसूस की है जहां दिल थोड़ी देर के लिए ज्यादा धड़कने लगे, लेकिन रिश्तों की गरिमा बनाई रहे? कमेंट में जरूर बताना, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। और अगर कहानी ने दिल छू लिया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक एक नए एहसास के साथ नई कहानी में मिलते हैं। धन्यवाद।